एक वोट का कीमत, सोचो मेरे दोस्त, एक वोट का कीमत बिहार में 10,000 था और असम में 9,000 था। अब यूपी में 27 में चुनाव होने वाला है और आपको 50,000 रुपया मिलने वाला है। सोचिए, ये जो मतलब कि देश है वो कर्ज में नहीं जाएगा तो क्या उन्नति में जाएगा। जब वोट ही खरीदना है इतना इतना पैसे देकर जीतने के लिए, सरकार बनाने के लिए, तो जाहिर सी बात है हमारा देश जो है वो कर्ज में डूबेगा ही बाहर में।